A very good morning to all of you. Welcome back on the third, I would say the third day of the 22nd 2022 edition of Digital Bharat. And we have a Dr. Data who holds multiple hats currently. Of course, he's of course a co-chair of FICCI's ITS committee. He's at CEO of XGen Technologies and of course chairman of the UASG group from the ICANN Global UASG, which is Universal Assistance Steering Group. So we have to Dr. Data. Who's going to, of course, discuss with Mr. Sharma that as an UA ambassador, how do you see for the future for UA within our country? What are the challenges, if you feel, and what are the things which can be done, by the businesses and the members who have joined us today? Where, I mean, both from the individual's perspective as well as the company's perspective, how can they adopt UA? So, and actually be part of this whole digital revolution. So over to you, Dr. Data. We know that the discussion of Digital Bharat cannot be complete. And I would say it is one of the greatest things that we need to actually touch the heart of the people with the respective languages. So to reach to them with the right address, we need UA. So over to you, Dr. Data and Mr. Sharma. We all look forward to the discussions. Thank you very much, Sarika. Thank you very much, everyone, for joining in this discussion. You said, Vijay Shekhar Sharma is the CEO and founder of Paytm. I say he is the father for giving the new landscape to this country in the startup ecosystem. So I will give you an example. We all know Sachin Tendulkar. Sachin Tendulkar hit his first double century in the world after how many one days? 4,000 one day matches had happened before. So there was a belief. It is not possible. It cannot happen. He broke the belief. Who was the second who made the double century? The person who was running opposite to him, Virendra Sehwag. He also saw that it is possible. And he became the number two in the world. And then rest is the history. People followed and made double centuries in one day. Vijay Shekhar Sharma is that Sachin Tendulkar in the startup ecosystem. Who made the belief, who made everybody believe that it is possible. It is not a small thing to do. So thank you, Vijay Shekhar ji, for joining in and championing this the way I see it for you. So coming back to the topic, which is very, very critical, very, very important, and that's about multilingual internet and universal acceptance. So let me just paint the picture for the audience here. We are around 1.4 billion citizens in India, 1.2 billion mobile users, 22 official languages, 800 million internet users. These are all very large numbers from the country perspective. Language is a vital tool for communication. Hum baat kar rahe hain, bina bhasha ke hum koi baat nahi kar sakte hain. Bhasha chahe wo sign language mein ho ya spoken ho, ultimately ek bhasha ki darkar hoti hai aapas mein baat karne ke liye. And that's an important thing that we communicate through our languages and language becomes a very important thing. India ko samajhne ke liye hame zarurat hai 19,500 bhashaein hain India ke andar, dialects or languages which we can call them. They are all mother tongues. Jo Indian census hua 2011 mein uske hisab se 19,500 languages hai hamare paas mein jinko hum country ke andar host karte hain, country use karti hai. What is mother tongue? Mother tongue normally kaha jata hai census mein जो पहली बार बच्चे को उसकी मदर द्वारा बोली गई और अगर कभी मदर नहीं होती है तो उसके घर में जो बात की गई जो बच्चे को बताई गई दैट इज कॉल्ड मदर टंग सो यू कैन इमेजिन 19,500 लैंग्वेजेस आर स्पोकन एज डायलैक्ट्स हमारे यहाँ 121 लैंग्वेज ऐसी हैं 121 लैंग्वेजेस विच आर स्पोकन बाय मोर देन 10,000 और मोर पीपल So I'm just trying to paint the picture of the country around the languages because we are going to talk about language and the barriers being broken today. Another very important aspect around technologies, and that's where this discussion will also touch upon very importantly, 22 official languages have their own domain names in India today. So if one person wants to register a domain name of his choice, he can register a top level domain name in any of the languages. So, अगर मान लीजिए विजय शेखर शर्मा जी चाहें कि मुझे अपनी भाषा में विजय शेखर .in की बजाय मुझे विजय शेखर .bharat चाहिए तो probably he can get that domain name and that's the important thing to have all citizens have this and it's going to be very very important
And another thing which Sarika painted a very nice picture about universal acceptance and why it is important and why we are talking about as an important pillar. So before we get into the discussion and hear the legend himself, we are going to understand what is universal acceptance. Universal acceptance is a very simple concept that all domain names and all email addresses are accepted equally. This means what? This means that if I go and have an email ID and try to update in my Aadhaar information or book a ticket on Paytm or register on MakeMyTrip or do whatever with my email address, is it accepted or is it rejected? In spite of it is a valid email address. So most of the applications, if they reject my email address, they have a UA issue. You have a universal acceptance issue. And the global companies, which includes Apple, Microsoft, Google, and Facebook, including now in India, Paytm, and ourselves, we all join hand together to solve this problem. Those who do not know, Vijay Shekhar Sharmaji is now the ambassador in India for UA. So he is going to be the voice and flag bearer for breaking that barrier and ensure that the language barriers are broken. With these thoughts and painted picture of the country, I would like to heartily welcome Mr. Vijay Shekhar Sharma here, and we will start talking with you. Before we start our discussion, would you like to say something here? Vijay, over to you. Thank you, Fikki, and thank you, Ajay. और इतना मतलब क्योंकि ये भाषा की बात हो रही है तो मैं अपनी मातृभाषा में ही बात करते रहूंगा और इंग्लिश जब चाहे तब यूज कर सकते हैं. एंड थैंक यू सो मच सबसे पहले तो इतनी अच्छी अच्छी बातें बताने के लिए और इतने आई वुड से इनक्रेडिबल डिस्क्रिप्शन के लिए मैं हम्बल्ड हूँ. और मेरा ये मानना है कि भारत एक अपॉर्चुनिटी है हम सब एंटरप्रेन्योर्स के लिए. अगर हम नहीं करेंगे तो कोई और इसको हाईजैक करके ले ही जाएगा उन क्षेत्रों में जहाँ जहाँ पे हमें लगता है कि हम सोल्यूशन बनाएं. और मेरा ये भी मानना है कि इंडिया के लिए भारत के लिए जो सोल्यूशंस और टेक्नोलॉजी बनेगी वो यहीं बन सकती है क्योंकि हम लोगों को थोड़ा अंदाजा होता है समझदारी होती है कि किस प्रकार से हमारे देश के ग्राहक सिटीजन अपनी कंट्री की टेक्नोलॉजी को यूज करेंगे. तो एक तरीके से प्रिविलेज और एक्स्ट्रा राइट भी हमारे पास. और अगर हम नहीं करेंगे तब तो फिर कोई भी रिक्रूट करके एड्रेस करके ले जाएगा. मैं यूएस से आ रहा हूँ जहाँ पे मैं मैडम निर्मला सीतारमन के साथ था और वहाँ पे बहुत सारे यूएस के जो बड़े बड़े टेक्नोलॉजी एंटरप्रेन्योर्स इन्वेस्टर्स हैं उन्होंने खुद वहाँ पे कॉल आउट किया कि मैम आपको एक वाइब्रेंट एंड वेरी स्ट्रॉन्ग लोकल टेक्नोलॉजी सिस्टम बिल्ड करना चाहिए बिकॉज ग्लोबली जिस तरह से हम अगर कंट्रीज की रेपुटेशन स्केल और सॉवर्जिनिटी और सेल्फ डिपेंडेंस देख रहे हैं टेक्नोलॉजी इज क्रिटिकल. टेक्नोलॉजी उसमें एक बहुत महत्वपूर्ण क्षेत्र है. तो बहुत जगह से रिक्वेस्ट आ रही थी और मैम ने फिर एग्जांपल भी लिए हम सब स्टार्टअप्स के और बताया भी कि कैसे वो उसको सपोर्ट कर रहे हैं. तो आप ये मानिए कि यूए जैसे यूनिवर्सल एक्सेप्टेंस यहाँ पे हम बात कर रहे हैं कि अपनी अपने देश की भाषा में अपने देश की जो लैंग्वेज है उसमें हम इंटरनेट और टेक्नोलॉजीज को देखेंगे ये एक अपने आप में बहुत इंपॉर्टेंट फैक्टर है. एग्जाम्पल अजय मैं आपको बता सकता हूँ जो कि मोर ऑर लेस हम सब लोग जानते हैं कि जब आप अगर किसी लैंग्वेज स्पेसिफिक कंट्री की बात करें जैसे यूरोप के बहुत सारे लैंग्वेज स्पेसिफिक कंट्री हैं अगर हम फ्रेंच जर्मन जिनकी अपनी लैंग्वेज हैं और रशिया और यहाँ पे फिर हम जाते हैं एशिया में चाइना और जापान के बारे में तो आपने ये देखा होगा कि ये सारी टेक्नोलॉजी कंपनीज बहुत सारे ये टेक्नोलॉजी नेशंस हैं जहाँ पे कस्टमर और कंपनीज प्राइमरीली टेक्नोलॉजी के द्वारा अपने सर्विस उपलब्ध कराते हैं और डीपली टेक्नोलॉजी इंटीग्रेटेड कंट्रीज हैं. इनकी सबकी खास बात यह है कि इनकी सबकी टेक्नोलॉजी इनकी लैंग्वेज में है. मतलब यहाँ पे जो कॉमन व्यक्ति होता है हमारे देश में उसको इंग्लिश सीखनी पड़ती है टेक्नोलॉजी यूज करने के लिए हम और वो एक बॉर्डर क्रिएट करता है गैप क्रिएट करता है. और समझिए कि इंग्लिश के शब्द हैं वो आइकन से यूज करते हैं. फोन क्यों चल गया क्योंकि उसकी इंटरफेस आइकन लेड थी और आइकन को सोच के लेफ्ट में टैप करना है राइट में टैप करना है ये सोच सोच के यूजर यूज करता है उसको. अब अगर यही चीज को अगर हम यूनिवर्सल एक्सेप्टेंस जैसी एक इम्पॉर्टेंट फाउंडेशनल टेक्नोलॉजी को देखें फाउंडेशनल पॉलिसी को देखें तो ये बिगिनिंग्स होती है कि एड्रेस से बिगिन कर सकते हैं कि लैंग्वेज से हो सकते हैं. अभी भी आप अगर देखें तो मैं आपको बता सकता हूँ कि गूगल पे गूगल पब्लिकली डिक्लेयर करता है कि लोकल लैंग्वेज सर्च हैज ओवरटेकन द इंग्लिश लैंग्वेज सर्च लेकिन गूगल ऐप स्टोर में भी ऐप के नाम पे लोकल लैंग्वेज नहीं आई है. जैसे अजय जी आपने जो यूआरएल जिसको हम एक तरीके से यूनिवर्सल एक्सेस
URL जो यूनिवर्सल रिसोर्स लोकेटर होता है उसको आप लोकल लैंग्वेज में कर रहे हो, तो आप, मेरा ये पूरा भरोसा है कि इस इनिशिएटिव के द्वारा आप इसको आगे ऐप इकोनॉमी में और ऐप इंटरफेसेस में भी आगे लेके जाने की जरूरत पड़ेगी. दिस इज अ फंडामेंटल रिक्वायरमेंट फॉर अ कंट्री. एक देश की बहुत महत्वपूर्ण फाउंडेशनल रिक्वायरमेंट है कि हम टेक्नोलॉजी को इंक्लूसिव करें, जो हमारे सिटीजन है उनको ये एलियन ना लगे, उनको ये दूसरी चीज ना लगे, फॉरन चीज ना लगे, उनको ये नेटिव लगे और उस नेटिव में भाषा में बात कर सके. ये और भी एक इंटरेस्टिंग किस्सा है अजय, जब हम यूए की बात करते हैं तो हम बहुत सारे जो डेवलपर लोग हैं उनको भी हम परस्यू करते हैं कि आप लोकल लैंग्वेज सोचिए. नहीं तो होता यह है कि हम सब लोग अपने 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 प्रांत की छोटी लोकल लैंग्वेज यूज करते हैं, बात बात करते टाइम पे, लेकिन जब हम टेक्नोलॉजी के क्षेत्र में आते हैं, जब हम बैंगलोर जाते हैं, दिल्ली आते हैं, बॉम्बे आते हैं, तो एक तरीके से एक एलीट लैंग्वेज की तरह से इंग्लिश आ जाती है. और डेवलपर अपनी कोलोक्वियल लैंग्वेज भूल के वो इंग्लिश लैंग्वेज में एग्जीक्यूट करने लग जाते हैं. अब मैं ये कहूंगा कि आप जब बना ही डोमेस्टिक कस्टमर के लिए रहे हो, बना ही अपने क्षेत्र के ग्राहकों के लिए रहे हो, तो फिर आप ये क्यों सोच रहे हो? मतलब तब तो आपको ये कर देना चाहिए बहुत आराम से कि हम लोकल लैंग्वेज में काम करते हैं. हमारा ये जो यूए का इनिशिएटिव है और जो फिकी की परसुएशन है डिजिटल इंडिया की, मुझे लगता है बहुत एप्ट टाइम पे हो रही है, क्योंकि अब टेक्नोलॉजी मेन स्ट्रीम हो गई है. मैम निर्मला सीतारमन ने भी यूएस में जब एक क्वेश्चन आया उसके बारे में बताया कि कोविड से उनकी लेसन लर्निंग क्या है, कि हर व्यक्ति को टेक्नोलॉजी के द्वारा सर्व करा जा सकता है. उन्होंने वैक्सीनेशन एक प्रोग्राम जो हमारे देश का जो बहुत ही ज्यादा सक्सेसफुल है, ग्लोबल लेवल पे एक बेंचमार्क सक्सेसफुल है, उसका कारण ही है कि वो टेक्नोलॉजी लेड डिस्ट्रीब्यूशन है. अगर हम कहीं पे पेपर पे अगर लोगों को एक स्लिप लिख के लिखते कि आपको वैक्सीन नंबर 1 लगी है, ये वाली लगी है, ये नहीं लगी है, और वर्सेस फिर उसके बाद दूसरा, फिर उसके बाद डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ सर्टिफिकेट, आप जैसा जानते हो लैंड रिकॉर्ड का सर्टिफिकेट लेने के लिए आपको कहाँ जाना पड़ता है, क्या करना पड़ता है, क्या करना पड़ता है, सबको सॉल्व कर दिया उसने. सो मेरी नज़र में ये भी है कि इट इज अबाउट टाइम. मतलब हमारे देश की जो बिलियन की जनता है, 100 करोड़ की जनता है, वो टेक्नोलॉजी को अच्छी तरह से यूज करना भी जानती है और उसके यूज केस भी देखें. तो एक तरीके से कोविड ने टेक्नोलॉजी का प्रचार प्रसार और भी अगले लेवल पे ले गई. अब उसको लोकलाइजेशन करके हमें उसको इंक्लूसिव बनाने का है. बहुत आपने क्या है विजय जी, बहुत इस छोटी सी डिस्कशन में आपने दिल के तार छेड़ दिए हैं जो परेशान करते हैं. एक बहुत बड़ा परेशान करता है वो करता है गूगल का तार जो आपने छेड़ा है, और वो इसलिए छेड़ा है, अगर मैं आज हिंदी की ईमेल एड्रेस लेकर के जाता हूँ ajay@data.bharat, जो मेरी हिंदी की ईमेल एड्रेस है, पूरी देवनागरी स्क्रिप्ट में है, अगर मैं आज चाहूँ कि मैं जब नया फोन खरीदूँ एंड्रॉयड का तो मैं उस पर उस आईडी से साइन अप कर पाऊँ, मैं नहीं कर पाऊंगा. आंसर इज नो. दैट इज वेयर माई फर्स्ट ब्रेक पॉइंट स्टार्ट्स. And I need your vision on this. What government should do, what entrepreneurs should do, what you should do, that we all can ensure that this barrier gets broken. That's point number one we would like to hear. Second is personally to you, how soon we can see paytm.bharat live. अजय, सबसे पहले तो पेटीएम और भारत का छोटा सा आंसर है कि हमें इस काम शुरुआत कर देनी चाहिए. जब हम एम्बेसडर की तरह से बात कर रहे हैं तो वॉक द टॉक करते हुए जरूर कर देना चाहिए. तो वो तो एक तरीके का ऑपरेटिंग. थैंक यू वेरी मच, दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट. अब हम बात करते हैं कि जब हमें एक प्रकार से, जब आप एक नया एंड्रॉयड यूज कर रहे हो, नया ऑपरेटिंग सिस्टम के साथ एक नया फोन यूज कर रहे हो और उसमें आपकी लोकल लैंग्वेज नहीं चलती, तो अजय मैं क्योंकि फाइनेंशियल सेक्टर से बिलोंग करता हूं तो यहां पे हमारे यहां एक रेगुलेटर होता है जो एक्सेसिबिलिटी से लेके ये सब जो इंक्लूसिवनेस की ऑब्लिगेशंस जरूरी रखता है. जैसे आपने प्रायोरिटी सेक्टर लोन के बारे में सुना होगा कि आपको लोन देने हैं उन लोगों को, नहीं तो अगर बिजनेस की तरफ से देखें तो वो चिंता ना करेंगे और इंक्लूजन की ऑब्लिगेशन कह सकते हैं. इसी तरीके से आपने टेलीकॉम में देखा होगा कि USO यूनिवर्सल सर्विस ऑब्लिगेशन होता था. ये दोनों चीजें ना रेगुलेटर ड्रिवन है. अब टेक्नोलॉजी में रेगुलेटर है नहीं, यानी कि टेक्नोलॉजी एक ओपन क्षेत्र है. और अभी तक अब हम ये कहते हैं कि अच्छी बात क्या हुई है कि इंडिया में एक टेक्नोलॉजी का डिपार्टमेंट आ गया. तो मेरी तरफ से ये मानना होगा कि यूए के लिए जो हमारी एसोसिएशन है, हम लोगों को जाके भारत सरकार से परस्यू करना होगा कि आप इंक्लूजन के लिए एक तरह का फ्रेमवर्क डिक्लेयर करें कि टू ब्रिंग टेक्नोलॉजी टू द बिलियन इंडियंस डिजिटल इंडिया फ्रेमवर्क के अंतर्गत लोकल लैंग्वेज भी एक इम्पोर्टेंट पार्ट होगा.
उस लोकल लैंग्वेज में लोकल लैंग्वेज ईमेल एड्रेस हुए, लोकल लैंग्वेज यूआरएल्स हुई, लोकल लैंग्वेज के कंटेंट हुआ, उसका प्रचार प्रसार करा जाएगा। जैसे आप जानते हैं कि भाषाओं का प्रचार प्रसार करने के लिए हिंदी भाषा पखवाड़ा बनाया जाता है, डिफरेंट डिफरेंट सरकारी ऑफिसों में उनकी परसुएशन होती है कि आप हिंदी में बात करें या लोकल लैंग्वेज में बात करें। उसी तरीके से जब मेरा कहना यह है कि एक तरीके का फ्रेमवर्क डिजिटल इंडिया मिशन के अंतर्गत आना चाहिए, जिसको हम एज ए फिक्की और यूए की तरह से एक परस्यू करें, जिसमें एक्नॉलेजमेंट होना चाहिए कि ईमेल एड्रेस इंग्लिश में नहीं लोकल लैंग्वेज में बन सकता है। अब जब ईमेल एड्रेस बन सकता है तो उसकी एक्सेप्टेंस ऑपरेटिंग सिस्टम में यूजर साइन अप के लिए होगी और ईमेल भेजने के सिस्टम में होगी और आपका जो यूआरएल का इंडेक्सिंग की हम बात करते हैं वो भी होगी और वो परस्यू करा जाए। वॉलेंटरली करने के लिए तो अभी तक हमारा मानना है कि Google should have done it. Google को अब तक कर देना चाहिए था, क्योंकि उनको खुद ही मालूम है कि लोकल लैंग्वेज सर्च बढ़ गई है, मेजोरिटी हो गई है देन इंग्लिश लैंग्वेज। तो एक तरीके से मेरा कहना है कि फ्रेमवर्क का परसुएशन करते हैं और जब भारत सरकार के एक डिजिटल इंडिया फ्रेमवर्क या किसी इंक्लूजन फ्रेमवर्क के अंतर्गत ये आगे आएगा तो मुझे लगता है कि सारी इंटरनेशनल कंपनियां भी उसको फॉलो करेंगी। और इस क्षेत्र में जो आप बोल रहे हो ऑपरेटिंग सिस्टम फोन के इंटरनेशनल हैं और डोमेस्टिक कंपनियां जैसे हम लोग हैं उनको तो परस्यू करना ही चाहिए सबको अपने अपने। इसमें क्या है विजय जी, वेयर आई थिंक माय एक्सपीरियंस एंड आई वुड सी दैट एवरीबॉडी फॉलोज एंड एटलीस्ट स्टार्ट पॉन्डरिंग द थॉट्स अराउंड इट, क्या होता है यूनिवर्सल एक्सेप्टेंस इज अ वेरी वेरी बिग थिंग बट अ वेरी स्मॉल थिंग टू एग्जीक्यूट। इट्स वेरी डिफरेंट फ्रॉम कॉन्टेंट, इट इज वेरी डिफरेंट फ्रॉम द लैंग्वेजेस एंड स्क्रिप्ट्स। व्हाट इट सिंपली सेज इज कोई भी ईमेल एड्रेस हो वो एक्सेप्ट होनी चाहिए, इतनी सी बात है यूनिवर्सल एक्सेप्टेंस की। अब हम गूगल के पास में कंटेंट की बात नहीं कर रहे हैं, लैंग्वेज की बात नहीं कर रहे हैं, हम ये कह रहे हैं मेरी ये वैलिड ईमेल आईडी है, व्हाई आई कैन नॉट साइन अप ऑन एंड्रॉइड फोन विद दिस, दैट्स वन पॉइंट। एंड ऑब्वियसली अभी तो उन्होंने मोनोपोली है कि जीमेल की आईडी मिनिमम चाहिए ही चाहिए टू कम ऑन एंड्रॉइड फोन, यू कांट साइन अप विद अ वीएसएस एट योर ईमेल आईडी, whatever email ID you will have. So the idea is you have to use a Gmail ID. That's a monopoly. Unlike Apple, you can use any other phone, any other ID of your choice. देखो ये जो चीज है ना, ये मैं यही बोलना चाहूंगा कि यही वो जगह है जहाँ पे आपका रोल, फिक्की का रोल, हमारी एसोसिएशन साथ होने का रोल और इस कन्वर्सेशन में कि हम भारत सरकार को ये समझाएं कि प्लेटफॉर्म्स क्लोज लूप मोनोपोली ना बनाएं। और एक तरीके के ये जो ऑब्लिगेशंस आते हैं, थोड़े दिन पहले मैंने देखा था कि सीसीआई ने भी इसमें अपनी तरफ से ओपिनियन दिया कि सारे के सारे गूगल टीवी वगैरह जो टीवी ऑपरेटिंग सिस्टम थे उस पर उनका ओपिनियन था और बहुत सारे और सिस्टम्स पे उनका ओपिनियन आया है कि आप अलाउ करें मल्टीपल पेमेंट्स एक्सेट्रा। तो मेरा मानना है कि हमारे भारत में बहुत सारी एवेन्यूज तो हैं जहाँ पे हमें बात करनी चाहिए। हम एज ए इंडस्ट्री बॉडी फिक्की की तरफ से अगर जाके गूगल को भी करेंगे तो मेरा मानना है कि उनको समझ में आएगा, अगर नहीं आएगा तो फिर एक तरीके से भारत सरकार का ऑब्लिगेशन सेट करा जा सकता है और वो भी तो एक अगली स्टेप ली जानी चाहिए। बिल्कुल। सो कमिंग बैक टू द लैंग्वेज अगेन, यूनिवर्सल एक्सेप्टेंस जैसे मैंने बताया कि ऑडियंस के लिए कि बहुत छोटा सा पॉइंट है कि जो भी ईमेल एड्रेस हो वो एक्सेप्ट हो, जो भी डोमेन नेम हो वो एक्सेप्ट हो। तो आज की तारीख में मैं अगर डोमेन नेम व्हाट्सएप पे टाइप करके भेजूंगा तो उसका हाइपरलिंक नहीं बनेगा हिंदी वाले का, अगर मैं इंग्लिश में भेजूंगा तो हाइपरलिंक बन जाएगा। स्मॉल स्मॉल ये यूनिवर्सल एक्सेप्टेंस इशू है, क्योंकि वो जो डोमेन नेम उसको उसने टेक्स्ट में माना ना कि डोमेन नेम माना, वेर एज द इंग्लिश डोमेन इंग्लिश करेक्टर को जो माना तो डोमेन नेम मान लिया उसको। दैट इंटेलिजेंस विच हैज नॉट बीन बिल्ट फॉर द इंडियन लैंग्वेजेस और इंडियन लैंग्वेज डोमेन नेम्स, ये छोटे छोटे से इश्यूज है जो हमको एड्रेस करने हैं। सो वन आंसर आई अंडरस्टैंड फ्रॉम यू, वी ऑल अंडरस्टैंड दैट वी शुड टॉक टू द कंपनीज हु आर ग्लोबल इन नेचर इंपैक्टिंग अवर ऑपरेटिंग सिस्टम एंड द प्लेटफॉर्म्स एंड ट्राई टू परस्यू देम एंड ऑल्सो एट द सेम टाइम गेट द पॉलिसी involvement through the government. So this brings to me the another point and that's about the ecosystem here in India. So ecosystem, so ek taraf to hum baat karte hain Google, Microsoft aur Apple ki, but hamari khud ki companies hain, Make My Trip hai, Paytm hai, PhonePe hai, jitne bhi hamari companies hain country ke andar, unki readiness, unka promotion, unke liye URL jo aapne bataya, usko hum kis tarah, what is the guidance you have and how we take your help in this as an ambassador to pursue this path that come on guys, let's have the IDN and let's support these email addresses. Well, I think सबसे अच्छी बात अजय ये है कि जैसे कि आज हम इस टॉपिक पे बात कर रहे हैं तो इसकी जो मतलब ज्यादा प्रचार प्रसार करा जाए, ज्यादा नॉलेज हो,
मैं तो यहाँ तक बोलूंगा अजय कि शायद लोगों को ये अंदाजा नहीं है कि लोकल लैंग्वेज में डोमेन नेम हो सकते हैं, शायद लोगों को पता नहीं है लोकल लैंग्वेज के डोमेन नेम हो सकते हैं, लोगों को शायद ये भी इजीली पता नहीं होगा, चाहे बड़े बड़े हम इंटरनेट बिजनेसेस की बात कर लें कि उनका सर्च लोकल लैंग्वेज में ज्यादा हो रहा है। तो मेरी नजर में अजय एक तरीके से एक पिच जिसे कहते हैं, पिच जिसमें कि कॉन्टेक्चुअल डेटा प्रस्तुत करा जाए, यानी कि ये जो पब्लिक डेटा है उसका संदर्भ लिया जाए, चाहे हम सर्च की बात करें, चाहे हम इंडिया के लैंग्वेज लेड लोगों की बात करें, और वो एक तरीके का प्रेजेंटेशन बना के और ऑन बिहाफ ऑफ एक की हम बहुत सारे लोग यहाँ पे मेंबर हैं, बहुत सारे लोग अदरवाइज अनमेंबर्ड को भी अगर हम परस्यू करेंगे तो उसमें से बहुत सारा इंटरेस्ट आएगा। तो सबसे पहले तो मेरा कहना है कि हमें एक पिच तैयार करनी चाहिए, कम्युनिकेशन तैयार करना चाहिए, जिसमें हमें डेटा पॉइंट्स यूज करने चाहिए जो कस्टमर्स के हैं, नंबर ऑफ कस्टमर्स जो लोकल लैंग्वेज यूज कर रहे हैं इंटरनेट पे, नंबर ऑफ कस्टमर्स जो लोकल सर्च कर रहे हैं, नंबर ऑफ कस्टमर्स जो लोकल लैंग्वेज से आ रहे हैं, और जो हम बात ही करते हैं कि नेक्स्ट बिलियन जो कस्टमर है, जो 100-100 मिलियन टॉप टू इंडिया के 200-300 मिलियन लोग आ चुके हैं और अगले जो 1 बिलियन लोग आएंगे उनके लिए लैंग्वेज एक ऑब्लिगेशन है, सब सब व्यक्ति समझते हैं, उसको हमें एक तरीके से कॉन्टेक्स्ट में प्रस्तुत करना चाहिए। अब ये जो कंपनियां हैं जिनकी हम ये बात कर रहे हैं कि उनको टारगेट होना चाहिए, उसके टारगेट करने के लिए जैसा मैंने बोला फिक्की की तरफ से या फिर जैसा निक्सी की तरफ से, अभी डोमेन रजिस्ट्रेशन निक्सी की तरफ से है ये, तो निक्सी को भी मेरी नजर में तो देखिए इंडस्ट्री ऑर्गेनाइजेशंस लाइक फिक्की, ऑर्गेनाइजेशंस लाइक निक्सी वेयर द डोमेन रजिस्ट्रेशन ऑब्लिगेशन इज, एंड नंबर थ्री द गवर्नमेंट ऑफ इंडिया स्ट्रोक रेगुलेटर, अब रेगुलेटर तो इसमें है नहीं तो भारत सरकार, इन तीनों जगहों पे हमें ये परस्यू करना पड़ेगा। और हमें इसके बाद जो अपनी इंडस्ट्री के फ्रेंड्स हैं, दोस्त लोग हैं, उनको तो वन ऑन वन मैसेज लिख के परस्यू करके के एक जैसे अभी हमें ऑनलाइन बात कर रहे हैं तो उनको इनवाइट करने की जगह पे उनके पास एक इनवाइट जाए कि हम आपसे इसकी डिस्कशन करना चाहते हैं कि आप ये हमारे लिए करिए। तो आपकी वॉइस से ज्यादा तो कोई पावरफुल वॉइस है ही नहीं, मैंने बोला आप ही तंदुल करो हमारे, तो आप अगर बिलीफ लाओगे सबके अंदर तो होगा जरूर। तो व्हेनेवर वी रिक्वेस्ट यू दैट व्हेनेवर यू हैव एन अपॉर्चुनिटी टू टॉक इन योर लैंग्वेज वेदर इन इंडिया एंड अब्रॉड, इफ यू स्पीक अबाउट दिस, दिस विल बी ऑब्वियसली हर्ड एंड एक्सेप्टेड वेल बाय द वर्ल्ड एंड द कंट्री हियर। डेफिनेटली डेफिनेटली, मेरा मतलब आने का काम, मेरा आने का कारण भी यही था कि मैं चाहता हूं कि लोगों को अवेयरनेस आए, लोगों को अवेयरनेस आए कि ये कब होगा। और मेरा मानना है कि इसमें करने में ज्यादा बड़ा कॉम्प्लेक्सिटी नहीं होगा, आप ये मानिए ज्यादा बड़ा कॉम्प्लेक्सिटी इसमें नहीं होगा। नहीं कॉम्प्लेक्स नहीं है, इट्स जस्ट अबाउट अ विल, जो आपने बताया ना विल, अगर एक बार आ गई कि ये करना है तो इट्स नॉट वेरी कॉम्प्लेक्स ऑब्वियसली। मतलब हर कंपनी, अगर अपन चाहें हर कंपनी इंडिया की अगर चाहे कि मुझे इंडियन आईडीएन डोमेन करके लाइव करना है, इट इज नॉट मोर देन 3 डेज टास्क इन द होल कंट्री। अच्छा मैं तो ये और बात बोलूंगा कि जो डोमेन रजिस्ट्रार होते हैं उनको उनको जैसे आप जानते हो बिग रॉक यानी कि गोडैडी और सब लोग हुए, तो इनको भी तो लोकल लैंग्वेज डोमेन नेम परस्यू कर देना चाहिए। मतलब ये कर रहे हैं नहीं, रिकमेंडेशन में लाना चाहिए, जैसे कि रिकमेंडेशन आना चाहिए, जब आप लिखते हो ना जैसे कि मुझे abc.com डोमेन रजिस्टर कराना है तो बताते हैं कि abc.com तो मिलेगा नहीं, अब आपको आपको ये डोमेन मिल जाएगा, उसमें लोकल लैंग्वेज को ऊपर करना चाहिए। तो मेरी तरफ से अगर आप एक लिस्ट बनाना चाहो तो पर्सुएशन के लिए जैसे मैंने बोला भारत सरकार हो सकती है, इंडस्ट्री बॉडी हो सकती है और डायरेक्ट पिच हो सकती है, उसके बाद उसका एग्जीक्यूशन जैसे कहते हैं कि आपको बाय करनी है ये डोमेन, तो आप ये डोमेन बाय करने के लिए जितने भी डोमेन रजिस्ट्रार्स हैं उनसे ये प्राइमरी लैंग्वेज में करवाओ। इनफैक्ट उसके बाद इन चार के बाद पांचवा होगा कि डोमेन रजिस्ट्रेशन के ऊपर प्रमोशन, कि अगर आपके पास डोमेन रजिस्ट्रेशन आप अगर खरीद रहे हो, मान लेते हैं 500 रुपए का डोमेन रजिस्ट्रेशन आ रहा है, तो निक्सी के साथ मिलके के लोकल लैंग्वेज डोमेन रजिस्ट्रेशन से 100 रुपए का एक्स्ट्रा आ रहा है, एक स्पेशल ऑफर के अंतर्गत चल रहा है, तो ये पांचवी चीज होगी। और छठी चीज होगी कि निक्सी या इंडस्ट्री बॉडीज जो हैं जैसे नेस्कॉम और टाई वगैरह जो इंडिया की टेक्नोलॉजी IMAI और फिक्की और ये सब, इनको लोकल एड लगाने चाहिए कि आप अपनी भाषा में बनाइए, तो ये मिलके हमें करना पड़ेगा आज, हमें इनको परस्यू करना पड़ेगा। नहीं ये बहुत अच्छी बात बोली है, एंड आई गॉट द क्लू हियर कि रिकमेंडेशन इज अ वेरी इजी थिंग टू डू फॉर ऑलमोस्ट एवरी डोमेन रजिस्ट्रार। रिकमेंडेशन और जब ये देखने लग जाएगा, देखिए अजय जो दिखता है वो बिकता है वाला भी कॉन्सेप्ट होता है, बिल्कुल होता है, अगर आप दिख जाएगा तो फिर ये अपने आप बिक जाएगा। मेरा मानना है कि लोग मना नहीं कर रहे, देखो अजय हमें रेगुलेशन वहां लाने की जरूरत पड़ती है जहां पे लोग इंटरेस्टेड नहीं होते। मेरा ये मानना है कि जब लोगों को समझाया जाएगा कि नाउ डू नॉट मिस दिस बिग कस्टमर बेस, उसको वो जरूर कर लेंगे, मेरा ये मानना।
बिल्कुल सही है. नहीं, दिस इज अ ग्रेट थॉट, वेरी पॉजिटिव थॉट, एंड वी विल सर्टेनली परस्यू. अनदर गुड न्यूज एंड विच आई मे शेयर एंड वी कैन एक्चुअली कैपिटलाइज ऑन दैट, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया क्रिएटेड ए स्टेक होल्डर वर्किंग ग्रुप फॉर मल्टीलिंगुअल इंटरनेट एंड यूनिवर्सल एक्सेप्टेंस, एंड दैट्स द पॉलिसीज बीइंग फ्रेम्ड फॉर इंडिया. एंड इन दिस ऑल द स्टेक होल्डर्स आर कवर्ड, गवर्नमेंट, प्राइवेट सेक्टर, रजिस्ट्रीज, रजिस्ट्रार, प्लेटफॉर्म मेकर्स, सॉफ्टवेयर डेवलपर्स. All those are covered to break the barrier and bring next billion people online. And the good part, Vijayji, is the first phase is on universal acceptance only. Uska jo first phase banaya hai, wo UAE hi banaya hai, government of India ne bhi. And that is being built, that is being soon. And this is going to soon become a reality. Usko Nixi hi drive kar raha hai. Nixi ke chairman jo hai Anil ji, that's driving. So jo aapne nabj pakdi hai ki Nixi isko domain registrar ke through drive kare, that is also a very in line, and I think this is going to make a difference. Another last question, we reached to the last segment of the discussion, is startup ecosystem and investors. So, and my questions are on two sides. India obviously is ready to invest and investing into a lot of technologies. And jab technologies ki baat aati hai, to Indian technologies mein जहां पर AI और ML का बात आता है, तो वो आदमी एज ज्यादा कर जाता है जिसके पास ऑलरेडी ज्यादा डेटा है या ज्यादा पुराना एक्सपीरियंस है, और उसमें फाइट करना फॉर ए न्यू स्टार्टअप बिकम्स ए वेरी हाई लेवल ऑफ चैलेंज, विच वी हैव सीन इन लास्ट फ्यू इयर्स अबाउट द लैंग्वेज ट्रांसलेशन, वॉइस टू टेक्स्ट, टेक्स्ट टू वॉइस ट्रांसलेटरेशन. वी हैव सीन इट इज वेरी वेरी डिफिकल्ट टू बीट द पर्सन हु हैज अ लार्ज डेटा बैंक विद हिम ऑलरेडी. And models have been created. So we need probably some kind of solution here that more and more Indian startups invest into that technology. And we built our own system for our languages, which are there 19,500. 22 के लिए तो सब कर देंगे, बाकी के लिए कौन करेगा? और अगर वो ecosystem नहीं बनेगा तो वो सारी technologies system में आ नहीं पाएंगी. So we will leave them behind somewhere. So this is one question. And second question is, how do we encourage these investors to look for these technologies and invest into them and create, because this is also one push when people hear and start seeing that investors are looking for this and trying to make a difference in the country, trying to make a difference in the world. Ultimately, 200 million, 300 million new customer is not a, it's a whole country which we are talking about in a practical term. How do we get this merged together? Thank you. स्टार्टअप्स के बारे में तो एक ही लाइन बोलेंगे अजय, कि जब स्टार्टअप मीडिया जैसे कि योर स्टोरी हुआ, श्रद्धा हुई और टेक क्रंच हुआ, या बहुत सारे जो डिजिटल मीडिया के इंटरनेट के इंडिया में बहुत सारे पब्लिकेशंस हैं, जब जब उन्होंने अपने लोकल लैंग्वेज डेस्टिनेशंस खोल रखे हैं, सो दे अंडरस्टैंड दैट देयर इज अ कस्टमर बेस फॉर देम आल्सो इन लोकल लैंग्वेज. Now we need to pursue these startups that there is a target audience and customer. इसके लिए चाहिए होता है जैसे एक research documentation. अब भारत सरकार को IT के अंदर मदद करनी थी, जब IT export की एक discussion थी, तो एक McKinsey की research आई थी जिसने बताया था कि ये business करीब X number of years में 10-20 billion dollar का हो जाएगा, जो एक बड़ा number था उस time पे. और भारत सरकार ने उसके लिए जो भी कुछ मदद करनी होती है export related, बहुत सारे वेवर्स और नीड चाहिए थे, क्योंकि फिजिकल एक्सपोर्ट लेट एक्सपोर्ट पॉलिसी बनी हुई थी, डिजिटल एक्सपोर्ट लेट नहीं बनी हुई थी, तो वो बनाया. तो मेरा कहना है कि अब हमारा जो कस्टमर बेस है और टारगेट है, वो एक स्टार्टअप का एंटरप्रेन्योर है और एक स्टार्टअप ऑडियंस है, तो उसके लिए तो स्टार्टअप मीडिया के थ्रू रीच आउट करना चाहिए. स्टार्टअप मीडिया को आपको कंटेंट देना होगा, स्टार्टअप मीडिया को आपको रिसर्च रिपोर्ट देनी होगी, स्टार्टअप मीडिया को आपको कंटिन्यूअसली रिमाइंडर देना होगा कि वो भी एक चैंपियन करें. तो अजय, जैसे कि अभी इस कॉल में हम यहाँ पे फिकी के साथ बात कर रहे हैं एक यूनिवर्सल एक्सेप्टेंस की, तो आप जैसे इंक 42, योर स्टोरी, एंट्रैकर, ये सारे जो चैंपियन ऑर्गेनाइजेशन है, इन सबके साथ पार्टनरशिप करिए, उन सबको फिक्की AU इनका पार्टनर बनाइए, यूनिवर्सल UA. AU अलग ही चीज है और UA अलग ही चीज है, सो UA का पार्ट बनाइए और उनसे कहिए कि वो कंटिन्यूअस मीडिया पोस्ट करेंगे, तो लोगों को एक तरीके से, और मीडिया क्या पोस्ट करेंगे, देखिए हर एक स्टार्टअप को, हर एक इन्वेस्टर को लार्जर नंबर ऑफ कस्टमर बेस चाहिए,
और सबको एक बात समझ में आती है कि एक टाइम के बाद एक प्लेटू आ जाता है इंडिया में. सरप्राइजिंगली ये प्लेटू गूगल फेसबुक के लिए भी आया हुआ है. मतलब आप देखेंगे तो यूट्यूब वीडियो पोर्टल है जो सबसे ज्यादा चलती है, क्योंकि वो वीडियो होता है, लोग उसमें शक्ल देख लेते हैं, उसको टैप मार देते हैं, उसको अगर लोकल लैंग्वेज में अपलोडेड होता है तो ज्यादा कॉन्टेंट चलता है. और अगेन मेरा तो मानना है कि अगर आप एक कॉन्टेंट स्टैट निकलवाएंगे लोकल लैंग्वेज के अगेन, देन इट कुड बी कि जिसने हिंदी में लिखा हुआ है सेम टाइटल उसका व्यू ज्यादा आ रहा होगा. अब इसी चीज को सॉल्व करने का तरीका यह है कि आप इसको डेटा को स्टार्टअप के फाउंडर को इन्वेस्टर को समझाएं कि आप अपनी स्टार्टअप आप अपने इन्वेस्टेड कंपनी को परस्यू करें लोकल लैंग्वेज को चैंपियन करने की. तो एक और चीज हो सकती है अजय भाई कि हम लोकल लैंग्वेज इंटरनेट, जैसे कि हम यहाँ पे अभी बात कर रहे हैं यूनिवर्सल एक्सेप्शन की, हम एक लोकल लैंग्वेज इंटरनेट फॉर इंडिया, भारत के लिए इंटरनेट, उस तरह का अगर हम एक मिशन फिकी और इंडस्ट्री ऑर्गेनाइजेशन के थ्रू चलवाएंगे तो फिर हमें उसकी ऑडियंस और अपॉर्चुनिटी ऑफ रिमाइंडर भी मिलेगी. और इन्वेस्टर्स और स्टार्टअप फाउंडर्स को तो एक ही चीज चाहिए कि उनकी स्टार्टअप ज्यादा नंबर ऑफ कस्टमर यूज करें, लार्ज नंबर ऑफ MAU, DAU, डेली एक्टिव यूजर, मंथली एक्टिव यूजर उनके प्लेटफॉर्म पे आए तो बहुत ईजी हो जाएगा. सो मेरा ये मानना है ये सब कुछ एक तरीके का डेटा और पिच है और रिमाइंडर है और ईज ऑफ परचेज है. सो डेटा, पिच, रिमाइंडर, ईज ऑफ परचेज, इस स्टेप में जाएगा ये. आप अगर डेटा और पिच करवाएंगे बहुत सारी चीजों के साथ कॉन्टेक्स्ट में और फिर उसका रिमाइंडर दिलवाएंगे और फिर उसको जहां जहां वो खरीदने वाले हैं उसको इजी करवाएंगे तो बहुत अच्छा हो जाएगा. फॉर एग्जांपल लाइक आप एक कैंपेन चलवाओ, मान लेते हैं डोमेन रजिस्ट्रार के नाम पे, कि डोमेन रजिस्ट्रार कहते हैं कि ये वाला डोमेन आपने, अगर जैसे आपने पेटीएम का ही नाम लिया तो मैं पेटीएम का ही नाम लेके चलता हूँ, कि paytm.com आपने रजिस्टर कराया या paytm.in आपने रजिस्टर कराया, आप रजिस्टर करवाइए paytm.bharat और इसके लिए एक इंसेंटिव लेके आइए. यू सी व्हाट आई एम सेइंग, माय इंटेंशन ऑफ द पीपल इज दैट परस्यू लार्ज नंबर ऑफ पीपल टू ड्राइव द एक्सेप्टेंस ऑफ डोमेन रजिस्ट्रेशन इन लोकल लैंग्वेज, व्हिच इन टर्न ड्राइव्स द लैंग्वेज drives local language domain registration, which in turn will work out as the driver of it. So I would say bring data, bring policy, bring ease of registration and then reminders continuously. मेरी नजर में ये आएगा. अब जैसे हम अभी रिमाइंडर की बात कर रहे हैं डिजिटल मीडिया के द्वारा, उसी को आप अगर ये कहें कि जैसे डोमेन रजिस्ट्रेशन कंपनी है, ऐप रजिस्ट्रेशन कंपनी है, इनके साथ एक हमें वर्क ग्रुप बनाना चाहिए. और वन फाइनल थिंग अजय, लोकल लैंग्वेज इंटरनेट, लोकल लैंग्वेज टेक्नोलॉजी जैसा एक मिशन हमें बनाना चाहिए. सिर्फ यूनिवर्सल एक्सेप्टेंस एक लाइन आइटम है उसका, और क्योंकि लोकल लैंग्वेज इंटरनेट हम बनाने की बात करेंगे तो वो एक वाइडर ऑडियंस को, वाइडर पर्पस को सर्व भी करेगा. और इसकी पिच हमें साथ में मिलके MIT को करनी चाहिए, MIT को करनी चाहिए, मिनिस्ट्री ऑफ IT को करनी चाहिए, जो कि उसको डेफिनेटली एक तरीके के फ्रेमवर्क की तरह एक्सेप्ट करेंगे और फिर सबको परस्यू करने की तरफ भी गाइडलाइन बना सकते हैं. वो एक फ्रेमवर्क कर सकते हैं, ऑब्लिगेशन ना करें, कम से कम फ्रेमवर्क कर दें, वो भी एक अपने आप में चीज है. फ्रेमवर्क अगर बन गया, बहुत सुंदर आइडिया दिया है आपने. एक्चुअली वी हैव लॉट ऑफ टेक होम वैल्यू टुडे फॉर आई थिंक ऑल द UA लवर्स एंड द एंटरप्रेन्योर्स दैट देयर इज एन अपॉर्चुनिटी फॉर श्योर. देयर इज अ फ्रेमवर्क टू रिक्वायर डू and we are heading towards a big wave of new consumers which we can get in here. And I'm coming to the visionaries segment here on the end, and that's about you. How do you see India moving towards breaking that barrier, and are we on a right path? Are we breaking it sooner? Are we going to take some time? Should we do it faster? And the digital economy which we are trying to build and depend upon, कहीं हमने बहुत तेजी से निकल गए तो क्या 25% लोगों को बिल्कुल ही पीछे छोड़ जाएंगे जो कभी कैच ही नहीं कर पाएंगे? इस सब को कैसे सॉल्व करें? सो अजय, बहुत ही इम्पोर्टेंट क्वेश्चन भी है, और ये क्वेश्चन बहुत बार जब भी मैं किसी एक सीनियर गवर्नमेंट मिनिस्टर के साथ होता हूँ टेक्नोलॉजी के लिए, तो उनसे हमेशा पूछा जाता है कि इंक्लूजन ऑफ पीपल हु आर ऑन द बॉर्डर लाइन ऑफ नॉट गेटिंग इंक्लूडेड, हाउ द टेक्नोलॉजी शुड बी इवन मोर इंक्लूसिव. आप जो बात बोल रहे हो अजय, लैंग्वेज तो उसका एक प्राइमरी ऑब्लिगेशन है. जो आपने देखा होगा कि बैंक्स को भी लोग उसमें वॉक इन नहीं करते क्योंकि उन्हें लगता है कि ये बॉर्डर लगा हुआ है तो मुझे इसके अंदर जाना अलाउड है या नहीं है. और फाइनेंशियल सर्विसेज तो मतलब मानना चाहिए कि जिस तरह से लैंग्वेज और टेक्नोलॉजी की हम बात करें, उससे बाद अगर एक नई चीज चाहिए तो वो फाइनेंशियल सर्विसेज ही होती है, सबको पैसा जमा कराना होता है. तो इंक्लूजन मेरी नजर में एक तरीके का, जो हम डिजिटल
लोकल लैंग्वेज इंटरनेट और लोकल लैंग्वेज टेक्नोलॉजीज की बात कर रहे हैं, उसका पर्पज ही इंक्लूजन होना चाहिए. मतलब इट शुड बी कॉल्ड आउट दैट वी आर डूइंग गोइंग टू टॉक अबाउट इंक्लूजन ओनली. एंड इंक्लूजन की जब हम अप्रोच देखें तो मेरा ये मानना है कि लोगों के पास फोन होते हैं लेकिन वो हिंदी में लिखते हैं. मैसेज मेरे पास बहुत सारे शुद्ध हिंदी देवनागरी में आते हैं. आपने देखा होगा कि ऑपरेटिंग सिस्टम्स ने लोकल लैंग्वेज कीबोर्ड बना रखे हैं और लोग उस पर लोकल लैंग्वेज में मैसेज लिखते हैं. इसका मतलब है कि ऑपरेटिंग सिस्टम को भी समझ में आता है कि मुझे लोकल लैंग्वेज एक अप्रोच लगानी होगी. नाउ टॉकिंग अबाउट जेनरेटिंग कॉन्टेंट, तो हमने देखा हुआ है कि बहुत सारे लोकल लैंग्वेज कॉन्टेंट जेनरेटर हैं. लोकल लैंग्वेज वीडियो कॉन्टेंट है, लोकल लैंग्वेज में ऑडियो है, लोकल लैंग्वेज में बॉलीवुड है. बट द एप्स विच आर इंटरेक्टिव, और आई कैन से के एप्स और भारत सरकार को ही अपनी तरफ से परस्यू कर लेना चाहिए. डिजिटल इंडिया के जितने हमारे एप्स हैं उनकी लोकल लैंग्वेज होनी चाहिए. तो अजय, एक तरीके का ये कॉल आउट इंक्लूजन के लिए ही है. वी आर टॉकिंग लैंग्वेज एज अ इंटरफेस, वी आर टॉकिंग लैंग्वेज एज URL एंड यूनिवर्सल एक्सेप्टेंस ऑफ लैंग्वेज डोमेन रजिस्ट्रेशंस व्हिच आर इन लोकल लैंग्वेज, बट अल्टीमेटली इट इज लेड टू इंक्लूजन. इट इज टारगेटिंग द अनअटेंडेड 2% टू अटेंड टू. अभी भी अगर आप देखें तो लोग स्मार्टफोन खरीद लेंगे क्योंकि सस्ता हो गया है, इंटरनेट कनेक्शन आ जाएगा स्मार्टफोन पे क्योंकि अच्छी तरह से एक्सेसिबल है, लेकिन उसके बाद उनका टेक्नोलॉजी के प्रति जो एक तरीके का फॉरेनर एटीट्यूड है वो नहीं है, वो सॉल्व हो पाता है. आपने देखा होगा जो है कि टीवी सब लोग चला लेते हैं क्योंकि उसमें प्लस और माइनस लिखे होते हैं, 1, 2, 3 लिखे होते हैं, बहुत ही कम इंटरफेस पे एक्शन आता है, और इसीलिए सब कुछ ऐसे माना जाता है कि सिंगल क्लिक और टीवी की तरह से सब कुछ चल जाए. तो अगर टीवी की इंटरफेस को भी देखेंगे तो अगर क्योंकि वो डिफरेंट लैंग्वेज में होती है, इंग्लिश में होती है, तो सबको एक इजी इंटरफेस देने के लिए है. इसी तरीके से हमें ऐप में भी, जैसा हम बात कर रहे हैं स्टार्टअप्स के बारे में, इन्वेस्टर्स के बारे में, गवर्नमेंट इंटरफेस के बारे में, आई थिंक एक जरूरत है टेक्नोलॉजी इंक्लूजन का एजेंडा ड्राइव करने की, जिसमें हम लैंग्वेज एक प्राइमरी बैरियर टू क्रॉस करें. और लैंग्वेज मेरी नजर में जब लोग अपनी भाषा में पढ़ लेते हैं न्यूज या इंस्ट्रक्शन पढ़ लेते हैं, आपने देखा होगा कि एयरक्राफ्ट में भी जब आप एक लोकल लैंग्वेज कंट्री के ट्रेवल करते हो तो वो अपने आप जानते हैं कि उनको लोकल लैंग्वेज में मुझे इंस्ट्रक्शन देनी है. मैं भी इंटरनेशनल ट्रेवल से आया हूँ तो वो वहाँ पे अपनी लैंग्वेज में देंगे, जिस एयरलाइन जिस कंट्री की है इंग्लिश में देंगे, और जिस डेस्टिनेशन पर जा रही है उस लैंग्वेज की भी बात करेंगे. इसका कारण ये होता है कि उनको समझ में आता है कि मैं इसको इन लोगों को किस लैंग्वेज में बात करूँ. तो लैंग्वेज तो एक तरीके का फर्स्ट एंड फॉरमोस्ट एक्नॉलेजमेंट हो जाना चाहिए टेक्नोलॉजी के लिए, कि स्पीकिंग इन लोकल लैंग्वेज, अपनी भाषा में बात करना, लोकल प्रांत की भाषा में बात करना, एक तरीके का ऑब्लिगेशन हो जाना चाहिए हम सबके ऊपर फॉर इंक्लूजन. सो ये तो पहला स्टेप हुआ, बाकी और दो स्टेप बताना चाहेंगे. फॉर मल्टी, सो प्राइम मिनिस्टर हैज सेड वेरी नाइस थिंग, नो इंडियन मस्ट बी लेफ्ट बिहाइंड. अवर ऑनरेबल नरेंद्र मोदी जी एज ए प्राइम मिनिस्टर, नो इंडियन मस्ट बी लेफ्ट बिहाइंड. And government of India has taken a very good step to bring all the websites in 3 languages, English, Hindi, and a regional language. That's in the process, which is the kind of vision for the entrepreneurs like us to do something around that area for our own business. What are the 3 steps, concrete steps, which we all should take for a real multilingual internet in the country? Okay, one more thing. Agar hum ye dekhen ki developers ko, developers have a problem that they don't have people who can design interfaces in local language. मतलब अगर आप बैंगलोर और दिल्ली और बॉम्बे के डेवलपर, मतलब हैदराबाद या जो मैं मेट्रो सिटी जहाँ पे इंजीनियरिंग ऑडियंस है उनको देखूँ, so they don't understand how to write language specific prompts and interfaces. Transliteration होता है, instruction बहुत ही और तरीके की होती है. तो एक हमें एक तरीके का, जैसा हम बात कर रहे हैं, तो एक developer resources, developer friendly resources हमें उपलब्ध कराए जा सकते हैं, सो दैट डेवलपर्स आर एम्ब्रेसिंग लोकल लैंग्वेज. दूसरा, लोकल लैंग्वेज मार्केटिंग के लिए जो एक, मैं बिल्कुल ही कमर्शियल सोच रहा हूँ, जो व्यक्ति को ये लैंग्वेज यूज करनी है वो क्यों यूज करेगा? वो इसलिए यूज करेगा क्योंकि उसको कस्टमर उस लैंग्वेज में मिलता है और उस लैंग्वेज का कस्टमर उसके साथ स्टिकी रहता है क्योंकि उसको दूसरे ऐप पे नहीं मिल पाता वो लैंग्वेज. ये बात हमें समझानी होगी जो मेरे बताया डेटा पॉइंट से. दूसरा, उनको बताना होगा कि ये इजी है, कॉम्प्लेक्स नहीं है करना. इसके लिए जो मैंने बोला कि प्रॉम्प्ट्स की हमें एक टेम्पलेट दे सकते हैं उनको, कि जैसे कि प्रोसीड, प्लीज प्रोसीड, तो आगे बढ़िए अगर इसका ये लिखना है, या फिर एंटर का मतलब अंदर जाइए नहीं है, आगे बढ़िए है, या फिर सबमिट करें. यू नो, एंटर का मतलब सबमिट करना होता है, ना कि एंटर का मतलब अंदर जाना होता है. अब ये क्या होता है, कभी कभार आप देखते हो डेवलपर ने कुछ लैंग्वेज ऐसी रैंडम लिख दी है बिकॉज वो वर्बेटिम ले लिया है उसने गूगल ट्रांसलेट से. नाउ वी नीड टू गिव अ टेम्पलेट ऑफ दिस. सो मेरी नजर में बिगनिंग होती है
लैंग्वेज के कस्टमर को डिफाइन करने से, फिर उस लैंग्वेज के कस्टमर को सर्व करने से, और उस लैंग्वेज के कस्टमर को प्रमोट करने से। जो थर्ड पार्ट है वो एक और बहुत इंटरेस्टिंग चीज आ जाए। आपने देखा होगा कि लोकल लैंग्वेज एडवर्टाइजिंग ही सबसे बड़ी एडवर्टाइजिंग है, लेकिन लोकल लैंग्वेज की एडवर्टाइजिंग कराने के लिए क्षेत्रीय एडवर्टाइजिंग एजेंसी आती है। अब जब हम डिजिटल एजेंसीज की बात करें, सारा का सारा ह्यूमर बात करें, सब कुछ कंटेंट बात करें, वीडियो तो लोकल लैंग्वेज में हो जाता है लेकिन टेक्स्ट नहीं हो पाता लोकल लैंग्वेज में। इसका कारण यह है कि लोगों को लिखना और परस्यू करना नहीं आता। तो अगर अगली चीज अगर मैं बोलेंगे तो मार्केटिंग सपोर्ट, परस्यूएंस ऑफ ड्राइविंग मार्केटिंग इन लोकल लैंग्वेज विल बी इन द नेक्स्ट सेट ऑफ थिंग्स। नाउ मेरा तो अजय सबसे ज्यादा एक ही चीज की तरफ बार बार एक मेरा डायरेक्शन होएगा, more the number of customers you can get and more number of amount of business you can grow with the local language, more you will see people interested in it. We have to just drive people to understand that there is a language market and there is a driving to that language market useful. बहुत बहुत सही बात है, जहां पैसा है वहीं पे ही सब पहुंच जाते हैं automatically. You need to do much on that. जब आपको मैं एक अच्छी बात बताता हूँ, telecom operators को rural obligation था, universal service obligation जो मैं बोल रहा था, और बैंक्स को ऑब्लिगेशन है जिनको हम प्रायोरिटी सेक्टर लेंडिंग बोलते हैं। नाउ इट्स वेरी सिंपल टू अंडरस्टैंड दैट यूनिवर्सल सर्विस ऑब्लिगेशन डिड नॉट नीड टू स्पेंड मनी इन टेलीकॉम, क्योंकि टेलीकॉम ऑपरेटर को खुद समझ में आ गया कि ये मेरा कस्टमर है। एग्जैक्टली इसी तरीके से अगर हम टेक्नोलॉजी क्षेत्र में हम अपनी जो स्टार्टअप की ऑडियंस है उनको ये समझा पाएंगे कि यहाँ पे कस्टमर है, तो हमें खर्चा करने की जगह पे हमें वहाँ पे परस्यू करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। अच्छा मैं आपको एक और इंटरेस्टिंग बात बताता हूँ, क्योंकि मैं फाइनेंशियल सेक्टर से हूं, तो पेमेंट का एक्सेप्टेंस इंफ्रास्ट्रक्चर एक चीज होती है, और आपने देखा होगा कि पॉस मशीन जो होती थी, कार्ड मशीन, वो सब जगह नहीं लगी हुई थी। तो आरबीआई का एक फंड हुआ करता है जहां पे वो ये कहते हैं यूनिवर्सल एक्सेप्टेंस इंफ्रास्ट्रक्चर, ऐसे करके आप जो बोल रहे हो वैसे ही उनका कुछ एक फंड है। उसको कभी जब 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 हमें समझ में आया एक टाइम के बाद जब हम पॉस में गए, तो मैं फिर उनको बोला कि सर ये यूनिवर्सल एक्सेप्टेंस इंफ्रास्ट्रक्चर मशीन के लिए क्यों है, QR के लिए क्यों नहीं है, हमें दे दो आप इनको, अब तो कस्टमर ही मोबाइल से पेमेंट कर रहा है। तो ये सारी चीजें जो दोस्त होती हैं, इसमें बिजनेस जैसे ही दिख जाएगा, हमें कुछ भी परस्यू करने की जगह बस स्टीयर करना पड़ेगा। वेरी गुड। सो आइडिया इज, मेरे को जो समझ में आया है आपसे, बहुत सारे पॉइंट्स हमको मिले हैं विजय जी, बट मेरे को समझ में आया है कि वी शुड क्रिएट एग्जांपल्स, वी शुड क्रिएट बिजनेस, we should set the ball rolling, generate some money and let everybody know that these are the customers which are completely new to the market and they are available for servicing. That's one thing. With this example, I also want to share with you and share with the audience. There was a new Brahmi generation panel formed by ICANN here in India. I was the co-chair for that. What it did is, like अभी सिर्फ डॉट भारत है आपके पास अवेलेबल, लेकिन अगर आप चाहें डॉट पेटीएम इन हिंदी तो कैसे मिलेगा, रादर देन डॉट कॉम डॉट इन डॉट भारत आप डॉट पेटीएम, वो कैसे मिलेगा? नाउ रूट सर्वर्स आर रेडी फॉर दैट, दिस इज व्हाट द न्यू ब्रह्मी जनरेशन डिड। सो वी डिड इंडिया, नेपाल, श्रीलंका एंड बांग्लादेश, चार कंट्रीज का एक कम्युनिटी ग्रुप बना 70 लोगों का मिलकर, एंड सारे लैंग्वेज के रूल्स बनाए गए 2 साल लग करके इसके अंदर। Now this has become the part of the internet root zone. So our all the 22 official languages are available. So the moment I can announce the new GTLD round, matlab naya registration jab karegi, to har brand name, and I think this is also going to break a huge barrier, because I am sure Paytm would like to block his own brand, so as Tata, so as SBI, so as Adani, so as Ambani, so as every Jio, so as everybody else, because these are the brand names which you will get in your own name, then you need not to use any other .com or .bharat. You will have your own .paytm. And that's the future of internet, which is ready. Country India is ready. And I was proud to be part of that ecosystem with another 70 people and leaders together. So this we have achieved. And this is there. So this is another milestone which country readiness ke hisab se is there. But the problem, if we do not solve the universal acceptance problem, we will reach nowhere. Because I have a domain name, let us say vijay.paytm. So your email address could be sampark@vijay.paytm. That will be your email address. Imagine what a powerful email address that could be. But it doesn't work. So you can't sign up for Make My Trip or opening a bank account or in your Aadhaar card or your
UID system, whatever. If it doesn't work, so this is a UA problem. We all need to be solving and make ourselves ready so that when this new wave comes in, we do not fall flat and the world takes over than India, because all entire languages of the whole world are getting into the root zone, not just India. What we have achieved is very good, but all the competition is also there. So we need to ensure that we solve this UA problem and much more sooner or later. Your comments. Thing you're telling already is that UA is a concept that is applicable for multiple language domain, and we should also pursue ICANN to force every domain lecturer to give obligation of a local language domain. And we should also pursue ICANN, because now that you're talking, is that there's global attention to it, which means yes, that there is a domain acknowledgement that has been done. Then we should also pick it up at ICANN level and drive acceptance of domain registration at global technology platforms like Google, registration at local places. We should pursue even that. And I can say this makes commercial sense. I mean, if it was risky, costly, obligatory, then it would have had lesser interest, but it clearly is a commercial sense. If it does not make commercial sense, it won't be pursued and be able to be pursued, but it makes commercial sense. It needs to be reminded and shown where it matters. And the proof of commercial sense is you are here with us. Obviously, you will not go if something is not making an impact, which is a global impact or a larger impact in the country. And this is what keeps me going into myself also to get into this discussion, that we can make a huge impact for the next generations to come. Before we end, if I sum up, and then we will hear your last word. Imagine 30 years before, when there was no broadband, there was no mobile phone, there was no internet, there was no Wi-Fi, and there was no even a dial-up internet connection, and somebody was creating .com, .net, .org as a top-level domain name. These companies make billions of dollars today. We are into the cusp of the similar situation for the multilingual internet. And we will talk the same thing 10 years down the line, not 30. I think if this motivates everyone as an audience, I believe in, and I'm sure you have echoed your heart out in this entire 45 minutes of conversation. So we will move in that direction. Before we end, Vijayji, your last words for the audience and the entrepreneurs here. Okay, so first and foremost, I see an audience question also, and I see interesting thing that Voice and Data has been doing lots of effort on multilingual internet for local language features. So there is tremendous amount of applaud for people who are driving multilingual internet. And I would say that we should reach out to them also, Ajay, and we should talk to them for driving attention to multilingual regional language users. And as a final question, the future of Indian digital economy sector in 5 years, which is exactly what my final word would be, that today, if you look at 5 years back, it used to be considered that if we solve any problem of Indian citizen using technology, using smartphone, that it is not mainstream. Example dena chahta hu dost, ke ek time hua karta tha jab hum desktop internet ko internet bola karte the aur mobile internet ko mobile internet bola karte the. Ab internet word mobile wale internet pe aa gaya hai aur usko desktop internet bolte hain. To reference point shift ho gaya hai. इसी तरीके से मैं कहना चाहूंगा कि जब हम लोग पेमेंट्स की बात करते थे तो पेमेंट में मोबाइल पेमेंट एक वर्ड है, और या फिर कोई टेक्नोलॉजी रिलेटेड सॉल्यूशन को हम एक प्रीफिक्स लगाते हैं, जैसे ऑनलाइन कॉमर्स लगाते हैं और उसको हम रिटेल बोलते हैं. मैं ये बोल सकता हूँ कि नेक्स्ट 5 years इंडियन डिजिटल इकोनॉमी विल क्लियरली बी गोइंग थ्रू अ चेंज ऑफ रेफरेंस ऑफ द कीवर्ड्स दैट वी आर यूजिंग. फॉर एग्जाम्पल, लाइक पेमेंट विल बी कॉल्ड मेकिंग अ पेमेंट यूजिंग अ फोन, and cash will be called cash payment. अच्छा, आप cash payment करना चाहते हैं, ऐसे बोलेंगे वो. ये नहीं बोलेंगे अच्छा आप mobile payment करना चाहते हैं, क्योंकि payment का मतलब mobile payment होगा, क्योंकि message का मतलब clearly अब message होता है जो कि messenger पे भेजा जाता है.
क्योंकि इंटरनेट का मतलब इंटरनेट जो मोबाइल फोन पर देखा जाता है, इसी तरीके से इंडियन डिजिटल इकोनॉमी विल सी मेनी references of primary act of everyday work change to mobile-led interfaces, technology-led interfaces. And that brings an incredible opportunity for all of us. Like I said, the understanding of Indian consumers, understanding of audience in this country is phenomenally unique enough for us to be understood. An outsider can understand only if they recruit people like us. And people who know more nuances and have entrepreneurship should pursue it. So in 5 years, I'm expecting lot many references to be changed, lot many things to become mainstream. And in 5 years, I expect that local internet, local language internet will not be called local language internet, it will be called internet. That's where it is. Thank you very much, Vijayji. Thank you very much for your wonderful morning, wonderful thoughts, vision. And what I said for the starting point and compared with you, the way you change the belief on the startup ecosystem, I hope you are also going to flag bear this in the new internet which is getting shaped here, and adopting the new IDNs, new AIs, and people will just follow because they now start having a belief that yes, it is possible, easily and doable. Thank you very much for this. Over to you, Sarika. Thank you, Vijayji. Thank you, Dr. Deta. It was really, I would say, literally very nice to hear both of you. And especially, I would say, jis tarah se aapne apni Hindi bhasha mein baat kiya, and the topic was multilingual. I think this is a truly a session which could be not anywhere else, but part of Digital Bharat. And like Vijayji mentioned, there has been so many reference shifting now. Earlier, internet, mobile internet, desktop internet. Now it is just internet means mobile internet. So similarly, sir, ये जो बात आपने बहुत बड़ी बात बोली है कि local language internet जो हम बात करते हैं multilingual internet, तो maybe another 5 years में हम जो internet की बात करेंगे वो local language internet ही होगा. So then the discussions we would be having right now जो अभी हो रहे हैं उसका next phase होगा कि अब ये language में तो बन गया है, इसको अगली तरह से कैसे मैं लोगों के लिए अच्छे तरीके से use किया जाए, कैसे किया जाए. So thank you Vijayji, and you have given, like Dr. Deta mentioned, a lot many ideas which can be done, especially with respect to our country. And we will see, we'll try our best. We of course need support of all of you, the flag bearers who would have to be there to make their voice heard to the audience. So that is very important. And that was one of the reasons we wanted this session to be there, so that people can understand, and the entrepreneurs and the members who are listening to us today, we urge you, please become part of this journey. आप सबने सुना है किस तरह से लोकल लैंग्वेज इज गोइंग टू बी द गेम चेंजर फॉर फ्यूचर, और आप ही के हित की बात कर रहे हैं हम लोग. तो जो आप यूज करेंगे उसको कैसे करेंगे, उसके लिए ऑफकोर्स फिकी एंड हमारा लोकल चैप्टर, जो हम यूए का लोकल चैप्टर रन करते हैं फिकी विद आई कैन, विल बी हैप्पी टू सपोर्ट यू विद आवर एक्सपर्ट्स. And then we of course have the industry veterans like Vijayji and others who can be part of the whole, I would say, the journey which can actually make it further smoother. And Vijayji, thank you. Keep paytm.bharat ki baat karne ke liye. We really look forward that you achieve that thing soon. And we would be working on the various areas involving various stakeholders, like you mentioned, various names you said, be it your story or you're talking about the framework and other things. So we'll definitely work it as part of our local initiative chapter along with Dr. Deta to take this thing forward. And we'll definitely need your guidance and support, and definitely your presence at the various places so that you can be the motivator. Like aapne kaha, logo ko samjhana padta hai. Aap jab dil tak pahunchte hain, aajkal payment, agar aap baat kar फाइनेंशियल, आपने बात करा फाइनेंशियल सेक्टर से हैं, तो अगर हम पेमेंट्स की बात करते हैं तो आजकल मोबाइल पेमेंट्स की बात होती है, तो यू नो पीपल कैन एसोसिएट विद व्हाट यू से वेरी इजीली. सो वी लुक फॉरवर्ड टू दैट. So thank you for sparing your time, and especially with the different geographies travel, you were able to give some time to our people. So that is something very nice. And thank you for part of the Digital Bharat session. Thank you, Dr. Deta, for well moderating it. Thank you very much. Sarika, I think the audience must know before Vijayji goes that he reached India today morning at 5 a.m. and attended this session because of the commitment he had for the languages. Yes, sir. And I could see he's already having some other commitment. Yes. He's called multiple times, but he has given his time, so I'll not hold him. You should not hold him first. Thank you very much. Thank you, Vijayji. Thank you, Dr. Thank you very much. Thank you. Bye-bye. Bye.